oh, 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 oh. फरोखी अदब इनायतल चार दारकूमत ऐसी बाहर मारा मारा फिरता रहा उसका दायरा कार सोडानी फौजी क्यादत के इर्द गिर्द का इलाका था पांचवी रात वो बाहर खुले आसमान तले बैठा अपने दो जासूसों से रिपोर्ट ले रहा था उसके तमाम आदमियों को मालूम होता था कि किस वक्त वो कहा होता है उसके गिरवे का एक आदमी एक आदमी को साथ लिए उसके पास आया और कहा यह अपना नाम फख्रुल मिसरी बताता है झाड़ियों में डगमगाता गिरता और उठता था मैंने इससे बात की तो कहने लगा कि मुझे मेरी फौज तक पहुंचा दो इससे अच्छी तरह बोला भी नहीं जाता इस दौरान मिसरी बैठ गया था तुम वही कमांडर हो जो महाज से एक लड़की के साथ भागे हो सुफियान ने उससे पूछा मैं सुल्तान की फौज का भगोड़ा हूँ फख्र ने हकलाती लड़खड़ाती जबान में कहा सजाए मौत का हकदार हूँ लेकिन मेरी पूरी बात सुन ले वरना तुम सबको सजाए मौत मिलेगी अली बिन सुफियान उसके लब लहजे से समझ गया कि ये शख्स नशे में है या नशे की तलब ने उसका यह हाल कर रखा है वो उसे अपने दफ्तर में ले गया और उसे वो थैला दिखाया जो उसे रास्ते में पड़ा मिला था पूछा ये थैला तुम्हारा है और तुम इससे ये चीजें खाते रहे हो हाँ फक्रिश्री ने जवाब दिया वो मुझे इसी से खिलाती थी उसके सामने वो थैला भी पड़ा था जो थैले के अंदर से निकला था अली ने उसमें से चीजें निकाल कर सामने रख ली थी फकर ने ये चीजें देखी तो झपट कर मिठाई की किस्म का एक टुकड़ा उठा लिया अली ने जपट कर उसके हाथ पर अपना हाथ रख दिया फकर ने बेताबी से कहा खुदा के लिए मुझे ये खाने दे मेरी जान और रूह इसी में है मगर अली ने उससे वो टुकड़ा छीन लिया और उसे कहा मुझे सारी वारदात सुनाओ फिर ये सारी चीजें उठा लेना फख्रुल मिसरी ने डाल और बेजान हुआ जा रहा था अली बिन सुफियान ने उसे एक सफूप खिला दिया जो हशीश का तोड़ था फख्र ने उसे तमाम तर वाक़ सुना दिया कि के वो केम से लड़की के ताकुब में किस तरह गया था ताजिरों ने उसे कहवा पिलाया था जिसके असर से वो किसी और ही दुनिया में जा पहुँचा था जासूसों ने उससे जो बातें की थी वो भी उसने बताई और फिर लड़की के साथ उसने ऊँट पर जो सफर किया था वो इस तरह सुनाया कि वो मुसलसल चलते रहे ऊट ने बड़ी अच्छी तरह साथ दिया रात को वो थोड़ी देर कयाम करते थे लड़की उसे खाने को दूसरे थैले में से चीजें देती थी वो अपने आप को बादशाह समझता था लड़की ने उसे अपनी मोहब्बत का यकीन दिलाया और शादी का वादा किया था और शर्त ये रखी थी कि वो उसे सौडानी कमांडरों के पास पहुंचा दे वो रास्ते में ही लड़की को शादी के बगैर बीवी बनाने की कोशिश करता रहा लेकिन लड़की उसे अपनी बाहों में लेकर प्यार और मोहब्बत से ऐसे इरादे और ख्वाहिश को मार देती फ्र ने महसूस तक न किया कि लड़की उसे हशीष और अपने हुस्न व शबाब के कब्जे में लिए हुए तीसरे पड़ाव में जब उन्होंने खाने पीने के लिए ऊँट रोका तो थैला गायब पाया जो ऊँट के दौड़ने से कहीं गिर पड़ा था लड़की ने उसे कहा कि वापस चलकर थैला ढूंढ लेते हैं लेकिन मिसरी ने कहा कि वो भगोड़ा फौजी है खदशा है कि उसका तकुब हो रहा होगा लड़की जिद करने लगी कि थैला जरूर ढूंढेंगे। फख्र ने उसे यकीन दिलाया कि भूखा मरने का कोई खतरा नहीं रास्ते में किसी आबादी से कुछ ले लेंगे मगर लड़की आबादी के करीब जाना न चाहती थी और कहती थी कि वापस चलो फखर मिसरी ने उसे जबरदस्ती ऊँट पर बिठा लिया और उसके पीछे बैठ कर ऊँट उट को उठाया और दौड़ा दिया वो सफर की तीसरी रात थी अगली शाम वो शहर से बाहर सौदानियों के एक कमांडर के यहाँ पहुँच गए मगर मिसरी अपने सर के अंदर ऐसी बेचैनी महसूस करने लगा जैसे खोपड़ी में कीड़े रेंग रहे हो आहिस्ता आस्ता वो हकीकी दुनिया में आ गया वो समझ न सका कि हशीत न मिलने का असर है उसकी तस्वुराती बादशाही और जहन में बसाई हुई जन्नत तहले में कई रेगजार में गिर गई थी लड़की ने उसके सामने कमांडर को सलेबियों का पैगाम दिया और उसे बगावत पर उकसाया फ्र पास बैठा सुनता रहा और उसके जहन में कीड़े बड़े होकर तेजी से रेंगने लगे नशा उतर चुका था उसे याद आने लगा कि वो महाज से भाग आया है लड़की मूवी को यही खुश फहमी होगी कि फक्र पर नशा तारी है चुनानचे उसने बेखौफ और खतर कमांडर से ये भी कह दिया कि सुल्तान अयूबी और आली बिन सुफियान के दरमियान ये गलत फहमी पैदा करनी है कि वो जाहिरी तौर पर नेक बने फिरते हैं मगर औरत और शराब के दिलदादा है उनकी इस तवील गुफ्तु में बगावत की बातें भी हुई उस वक्त तक फखरुल मिस्री पूरी तरह बेदार हो चुका था लेकिन सर के अंदर की बेचैनी उसे बहुत परेशान कर रही थी लड़की ने कमांडर से कहा कि अगर बगावत करनी है तो वक्त जाए न करे सुल्तान अयूबी महाज पर है और उलझा हुआ है लड़की ने ये झूठ बोला कि सलेबी तीन चार दिनों बाद दूसरा हमला करने वाले सुल्तान अयूबी को यहाँ से भी फौज महाज पर बुलानी पड़ेगी कमांडर ने लड़की को बताया कि छह सात दिनों तक सौडानी लश्कर यहाँ की फौज पर हमला कर देगा फख्र ये सारी गुफ्तु सुनता रहा आधी रात के बाद उसे अलग कमरे में भेज दिया गया जहाँ उसके सोने का इंतजाम था लड़की और कमांडर दूसरे कमरे में थे दरमियान में दरवाजा था जो बंद कर दिया गया उसे नींद नहीं आ रही थी उसने दरवाजे के साथ कान लगाए तो उसे हंसी की आवाज़ें सुनाई दी फिर लड़की के अल्फाज सुनाई दिए उसे हशीश के जोर पर यहाँ तक लाई हूँ और उसकी महबूबा बनी रही हूँ मुझे एक मुहाफिज की जरूरत थी हशीश का तैला रास्ते में गिर पड़ाए अगर सुबह उसे एक खुराक न मिली तो ये परेशान करेगा उसके बाद फक्र ने दूसरे कमरे से जो आवाजें सुनी वो उसे साफ बता रही थी कि शराब पी जा रही है और बदकारी हो रही है बहुत देर बाद उसे कमांडर की आवाज़ सुनाई दी ये आदमी अब हमारे लिए बेकार है उसे कैद में डाल देते हैं या खत्म करवा देते लड़की ने उसकी ताइद की पखरुल मिसरी पूरी तरह बेदार हो गया और वहाँ से निकल भागने की सोचने लगा रात का पिछला पहर था वो उस कमरे से निकला उसका दिमाग साथ नहीं दे रहा था कभी तो दिमाग साफ हो जाता मगर ज्यादा देर मऊफ रहता सुबह की रोशनी फैलने तक वो खतरे से दूर निकल गया था उसे अब दोहरे ताकुब का खतरा था दोनों तरफ उसे मौत नजर आ रही थी अपनी फौज के हाथों गिरफ्तार हो जाता तो भी मुजरिम था और अगर सौडानी पकड़ लेते तो फौरन कत्ल कर देते वो दिन भर फिरावनों के खंडरों में छुपा रहा हशीश की तलब खौफ और गुस्सा उसके जिस्म और दिमाग को बेकार कर रहा था रात तक वो चलने से भी माजूर हुआ जा रहा था फिर उसे ये भी एहसास न रहा कि दिन है या रात और वो कहा है। उसके दिमाग में ये इरादा भी आया कि उस ईसाई लड़की को जाकर कत्ल कर दे ये सोच भी आई कि ऊंट या घोड़ा मिल जाए और वो महाज पर सुल्तान अयूबी के कदमों में जा गिरे मगर जो भी सोच आती थी उस पर अंधेरा छा जा जाता था जो उसकी आंखों के सामने आकर हर चीज तारीफ कर देता था इसी हालत में उसे ये आदमी मिला वो चूंकि जासूस था इसलिए तरबियत के मुताबिक उसने फख्रुल मिसरी के साथ दोस्ती और हमदर्दी की बातें की और उसे अली बिन सुफियान के पास ले आया तस्दीक हो गई कि सौडानी लश्कर हमला और बगावत करेगा और ये किसी भी लम्हे हो सकता है अली बिन सूफिया सोच रहा था कि मकामी कमांडारों को फौरन चौकन्ना करे और सुल्तान अयूबी को इत्तला दे मगर वक्त जाय होने का खतरा था इतने में उसे पैगाम मिला कि सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी बुला रहे वो हैरान होकर चल पड़ा कि सुल्तान को तो वो महाज पर छोड़ आया था वो सुल्तान अयूबी से मिला तो सुल्तान ने बताया मुझे इत्तला मिल गई थी के साहिल पर सलेबी जासूसों का एक गिरवा मौजूद है और उनमें से कुछ इधर भी आ गए होंगे महाज पर मेरा कोई काम नहीं रह गया था मैं कमान अपने रफीकों को देकर यहाँ आ गया हूँ दिल इस कदर बेचैन था कि मैं यहाँ बहुत बड़ा खतरा महसूस कर रहा था यहाँ की क्या खबर है अली बिन सुफियान ने उसे सारी खबर सुना दी और कहा अगर आप चाहे तो मैं जबान का हथियार इस्तेमाल करके बगावत को रोकने की कोशिश करूं या सुल्तान जंगी की मदद आने तक मुलतवी करा दूं, मैं जासूसों को ही इस्तेमाल कर सकता हूं। हमारी फौज बहुत कम है हमले को नहीं रोक सकेगी सुल्तान अयूबी टहलने लगा उसका सर झुका हुआ था वो गहरी सोच में खो गया था और अली बिन सूफियान उसे देख रहा था सुल्तान ने रुक कर कहा हाँ अली तुम अपनी जबान और अपने जासूस इस्तेमाल करो लेकिन हमले के रोकने के लिए नहीं बल्कि हमले के हक में सोडानियों को हमला करना चाहिए मगर रात के वक्त जब हमारी फौज खेमों में सोई हुई होगी अली बिन सुफियान ने हैरत से सुल्तान को देखा सुल्तान ने कहा यहाँ के तमाम कमांडरों को बुलवा लो और तुम भी आ जाओ सुल्तान अयूबी ने अली बिन सूफियान को ये हिदायत बड़ी सख्ती से दी सबको ये बता देना कि मेरे मुताल उनके सिवा किसी को मालूम न हो सके कि मैं महाज ऐसी यहाँ आ गया हूँ सौडानियों से मेरी यहाँ मौजूदगी को कोशीदा रखना बेहद जरूरी है मैं बड़ी एहतियात से खुफिया तरीके से आया हूँ तीन रातें बाद काहिरा तारीख रात के आगोश में गहरी नींद सोया हुआ था एक रोज पहले काहिरा के लोगों ने देखा था कि उनकी फौज जो मिस्र से तैयार की गई थी शहर से बाहर जा रही है उन्हें बताया गया था कि फौज जंगी मशक के लिए शहर से बाहर गई है नील के किनारे जहाँ रेतीली चट्टाने और टीले हैं वहाँ दरिया और टीलों के दरमियान फौज ने जाकर खेमे गाड़ दिए थे फौज प्यादा भी थी सवार भी रात का पहला निस्फ गुजर रहा था कायरा के, के सोए हुए बाशिंदों को दूर कयामत का शोर सुनाई दिया गोलों के सर पट भागने की आवाज़ें भी सुनाई दी सोए हुए लोग जाग उठे वो समझे के फौज जंगी मशक कर रही है मगर शोर करीब आता और बुलंद होता गया लोगों ने छतों पर चढ़कर देखा आसमान लाल सुर्ख हो रहा था बाज ने देखा के दूर दरियाए नींद से आग के शोले उठते और तारीख रात का सीना चाक करते खुशकी पर कहीं गिरते थे फिर शहर में सैकड़ों सर पर दौड़ते घोड़ों के टापू सुनाई दिए शहर वालों को अभी मालूम नहीं था कि जंगी मश्क नहीं बाकायदा जंग है और जो आग लगी हुई है उसमें सौडानी लश्कर का खासा बड़ा हिस्सा जिंदा जल रहा है ये सुल्तान सलाउद्दीन अयूबी की एक बेमिसाल चाल थी उसने दारुल हुकूमत में मुकम कलील फौज को दरियाए नील और रेतेले टीलों के दरमियान वसी मैदान में खैमा जन कर दिया था अली बिन सुफियान ने अपने फन का मुजाहरा किया था उसने सौडानी लश्कर में अपने आदमी भेजकर बगावत की आग भड़का दी थी और उसके कमांडरों से फैसला करवा लिया था कि रात को जब सुल्तान की फौज गहरी नींद सोई हुई होगी उस पर सौडानी फौज हमला कर देगी और सुबह तक एक एक सिपाही का सफाया करके दारुल हुकूमत पर बेखौफ और खतर काबिज हो जाएगी और सौडानी फौज का दूसरा हिस्सा बहरे रूम के साहिल पर मुकीम फौज पर हमला करने के लिए रवाना कर दिया जाएगा इस फैसले और मंसूबे के मुताबिक सौडानी फौज का एक हिस्सा नहायत खुफिया तरीके से रात को बहरे रूम के महाज की तरफ रवाना कर दिया गया और दूसरा हिस्सा दरियाए नील के किनारे खैमा जन फौज पर टूट पड़ा उस फौज ने सैलाब की तरह एक मील वसात में फैली हुई खेमा हल्ला बोल दिया और बहुत ही तेजी से उस इलाके में फैल गई। अचानक खेमों पर आग के तीर और तेल में भीगे हुए कपड़ों के जलते गोले बरसने लगे नील भी आग बरसाने लगा खेमों को आग लग गई और शोले आसमान तक पहुंचने लगे चौडानी फौज को खैमों में सुल्तान अयूबी की फौज का न कोई सिपाही मिला न घोड़ा न सवार उस फौज को आज तमाम खाली खैमे मिले कोई मुकाबले के लिए न उठा और अचानक आग ही आग फैल गई। उन्हें मालूम न था कि सुल्तान अयूबी ने रात के पहले पैर खैमों से अपनी फौज को निकालकर रेतले टीलों के पीछे छुपा दिया था और खैमों में खुश्क घास के ढेर लगवा दिए थे खैमों पर और अंदर भी तेर छिड़क दिया था उसने कश्तियों में छोटी मनजनी के रखवा कर शाम के बाद जरूरत की जगह भिजवा दी थी जूी सौदानी फौज खैमा में आई सुल्तान की छुपी हुई फौज ने आग वाले तीर और नील से कश्तियों में रखी हुई मनजनी को ने आग के गोले फेंकने शुरू कर दिए खैमों को आग लगी तो घास और तेल ने वहाँ दोजक का मंजर बना दिया सोडानियों के घोड़े अपने प्यादा सिपाहियों को रोदने लगे सिपाहियों के लिए आग से निकलना नामुमकिन हो गया चीखों ने आसमान का जिगर चाक कर दिया इस कदर आग ने रात को दिन बना दिया सुल्तान अयूबी की मुट्ठी भर फौज ने आग में जलती सोडानियों की फौज को घेरे में ले लिया जो आग से बचकर निकलता था वो तीरों का निशाना बन जाता था जो फौज बच गई, वो भाग निकली उधर सौडानियों की जो फौज महाज की तरफ सुल्तान की फौज पर हमला करने जा रही थी उसका भी सलाउद्दीन अयूबी ने इंतजाम कर रखा था चंद एक दस्ते घात लगाए बैठे थे इन दस्तों ने उस फौज के पिछले हिस्से पर हमला करके सारी फौज में भगदड़ मचा दी ये दस्ते एक हमले में जो नुकसान कर सकते थे करके अंधेरे में गायब हो गए सोडानी फौज संभल कर चली तो पिछले हिस्से पर एक और हमला हुआ ये बर्क रफ्तार सवार थे जो हमला करके गायब हो गए सुबह तक उस फौज के पिछले हिस्से पर तीन हमले हुए सोडानी सिपाही इसी से बददिल हो गए उन्हें मुकाबला करने का तो मौका ही न मिलता था दिन के वक्त कमांडरों ने बड़ी मुश्किल से फौज का हौसला बहाल किया मगर रात को कोच के दौरान उनका फिर वही हश्र हुआ दूसरी रात तारीकी में उन पर तीर भी बरसे उन्हें अंधेरे में घोड़े दौड़ने की आवाज़ें सुनाई देती थी जो उनकी फौज के अकबों में कुछ तो वो खून करती दूर चली जाती थी तीन चार यूरोपीय मौरखों ने जिनमे लेनपोल और विलियम खास तौर पर काबिले जिक्र है लिखा है कि दुश्मन की कसीर नपरी पर रात के वक्त चंद एक सवारों से अकबी हिस्से पर शंजून मारना और गायब हो जाना सुल्तान अयूबी की ऐसी जंगी चाल थी जिसने आगे चलकर सलेबियों को बहुत नुकसान पहुंचाया इस तरह सुल्तान अयूबी दुश्मन की पेश कदमी की रफ्तार को बहुत सुस्त कर देता था और दुश्मन को मजबूर कर देता था कि वो उसकी पसंद के मैदान में लड़े जहा सुल्तान अयूबी ने जंग का पासा पलटने का इंतजाम कर रखा होता था इन मार्खीन ने सुल्तान अयूबी के इंजाब सवारों की जरूरत और बर्क रफ्तारी की बहुत तारीफ की है आज के जंगी मुबसर जिनकी नज़र जंगों की तारीख पर है राय देते हैं कि आज के कमांडो और गोरीला ऑपरेशन का मौजद अयूबी है वो इस तरीके जंग से दुश्मन के मंसूबे दरहम बरहम कर दिया करता था सोडानियों पर उसने यही तरीका आजमाया और सिर्फ दो रातों के बार बार के शंजून से उसने सोडानी सिपाहियों का लड़ने का जज्बा खत्म कर दिया उनकी कयादत में कोई दिमाग न था यह कयादत फौज को संभाल न सकी उस फौज में अली बिन सूफियान के भी आदमी सोडानी सिपाहियों के बेस में मौजूद थे उन्होंने ये अफवाह फैला दी कि अरब से एक लश्कर आ रहा है जो उन्हें काट कर रख देगा उन्होंने बददीली और फरार का रुझान पैदा करने में पूरी कामयाबी हासिल की फौज गैर मुनजम होकर बिखर गई। नील के किनारे उस फौज का जो हश्र हुआ वो इबरतनाक था यह अफवाह गलत साबित न हुई कि अरब से फौज आ रही है नूरुद्दीन जंगी की फौज आ गई जिसकी नफरी बहुत ज्यादा नहीं थी बाज़ मे ने 2000 सवार और 2000 हजार प्यादा लिखे बास के एदाद व शुमार उससे कुछ ज्यादा है ताहम ये सुल्तान अयूबी को सहारा मिल गया और उसने फौरन उस कमक की क्यादत संभाल ली इस कैफियत में जबकि सोडानियों का पचास हजार लश्कर सुल्तान अयूबी के आग के फंदे में और उधर सोहरा में शंजूनों की वजह से बद नजमी का शिकार हो गया था ये थोड़ी सी कमक भी काफी थी सुल्तान अयूबी उस कमक से और अपनी फौज से सोडानियों का कत्ले आम कर सकता था लेकिन उसने डिप्लोमेसी से काम लिया सोडानी कमान के कमांडरों को पकड़ा और उन्हें जहीन नशीन कराया कि उनके लिए तबाही के सिवा कुछ नहीं रहा लेकिन वो उन्हें तबाह नहीं करेगा कमांडरों ने अपना हश्र देख लिया था वो अब सुल्तान के उताब और सजा से गायब थे लेकिन सुल्तान ने उन्हें बखश दिया और सजा देने के बजाय सोडानियों की, की बची फौज को सिपाहियों से काश्तकारों में बदल दिया उन्हें ज़मीनें दी और खेती बाड़ी में उन्हें सरकारी तौर पर मदद दी और फिर उन्हें ये इजाज़त भी दे दी कि उनमें से जो लोग फौज में भर्ती होना चाहते हो सकते हैं सोडानियों को यूं दानिश मंदी से ठिकाने लगा कर सलाहुलद्दीन ने नूरुद्दीन जंगी की भेजी हुई फौज और अपनी फौज को यकजा करके उसमें वफादार सौदानियों को भी शामिल करके एक फौज मुनजम की और सलीबियों पर हमले के मंसूबे बनाने लगा उसने सुफियान से कहा कि वो अपने जासूसों और शंजून मारने वाले जाबाजों के दस्ते फौरन तैयार करे उधर सलेबियों ने भी जासूसी और तकरीब कारी का इंतजाम मुस्तहकम करना शुरू कर दिया है महतरम प्यारे नाजरीन दास्तान का ना पार्ट मुकम्मल हुआ कोई गलती या शिकायत करनी हो तो प्लीज़ कमेंट करके बताएं वीडियो पसंद नहीं हो तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करें बेल अकाउंट ऑल पर करें ताकि फ्यूचर में आने वाली हर वीडियो पहले आप तक पहुँचे मिलते हैं इन अगली वीडियो में जजाक मुलबाव